नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एससीसी न्यूज की इस बुलेटिन में। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। जमशेदपुर के टेल्को गोलमुरी क्षेत्र में चोरियां करने वाले 2 अपराधी गिरफ्तार। दोनों की निशानदेही पर चोरी के सामान भी किए गए बरामद। दोनों ने क्षेत्र की कई अन्य चोरियों में संलिप्तता भी की कबूल। पूछताछ के बाद दोनों को न्यायिक हिरासत में भेजा गया जेल। पूर्वी सिंहभूम के प्रथम चरण के मतदान के लिए कोऑपरेटिव कॉलेज से पोलिंग पार्टियां हुई रवाना। 4 प्रखंडों में शनिवार को होगा मतदान। सुबह 7 बजे से शाम 3 बजे तक पड़ेंगे वोट। प्रथम चरण में 2,68,831 मतदाता कर सकेंगे मताधिकार का प्रयोग। और सोनारी आदर्श वेलफेयर सोसाइटी की कानूनी जीत पर मनी खुशी। कोर्ट ने सोसाइटी को वैध बताते हुए स्वतंत्र चुनाव के दिए निर्देश। मूल संस्था आदर्श नगर गृह निर्माण समिति को किया बेदखल। कॉलोनी के अकाउंट का ऑडिट कराने का भी दिया निर्देश। आइए बात करते हैं टेल्को गोलमुरी क्षेत्र में चोरियां करने वाले 2 अपराधियों के गिरफ्तारी की। जमशेदपुर पुलिस ने टेल्को व गोलमुरी थाना क्षेत्र के घरों में चोरी की घटनाओं को अंजाम देने वाले 2 अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने दोनों की निशानदेही पर चोरी के सामान भी बरामद किए हैं, जबकि दोनों अपराधियों को पूछताछ के बाद न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। जमशेदपुर पुलिस ने गोलमुरी और टेल्को क्षेत्र के बंद क्वार्टरों में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले 2 अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार चोरों में गोलमुरी नानक नगर निवासी जी रवि व बिरसा नगर शिशु विद्या मंदिर के पास रहने वाला अंकित कुमार सिंह शामिल है। पुलिस ने इनकी निशानदेही पर चोरी के सामान भी बरामद किए हैं। सिटी एसपी के विजय शंकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि टेल्को थाना क्षेत्र स्थित तार कंपनी के पास स्थित नरेश पाल चौधरी के क्वार्टर में गत दिनों चोरी हो गई थी। सूचना मिलने पर नरेश के सहकर्मी चंदन कुमार के बयान पर पुलिस ने मामला दर्ज कर अनुसंधान शुरू किया और चोरी में शामिल दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में दोनों ने गोलमुरी में मार्च माह में केबल टाउन के शेफाली रोड निवासी राज रानी बिरूली के घर और बीते दिनों गोलमुरी के बनास रोड स्थित आशीष चौधरी के क्वार्टर में भी चोरी की घटना को अंजाम दिया था। पुलिस ने दोनों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। वेणुगोपाल और रवि वेणुगोपाल और अंकित कुमार, ये 2 चोर हैं जो पिछले 2-3 महीने में 3 घर तोड़ के घर से सामान लूटने का आरोप में गिरफ्तार किए गए हैं। तो ये काफ़ी अच्छा काम किया गया है। इसमें एएसपी सुमांशु और इंस्पेक्टर अजय, बाकी थाने सब इंस्पेक्टर संतन, राजेंद्र प्रभात और मजूरी द्वारा। इसमें इनका मेन काम ये था कि ये टेम्पो में टेंट का काम करते थे। एक पानी का सप्लायर था, तो इनका जनरली ये रहता था कि कौन सा घर में ताला लगा हुआ है, कहाँ पे नहीं लगा हुआ है, ये इनकी सब खबर रहता था। तो इसका फ़ायदा उठाते हुए अपने टेम्पो गाड़ी था, तो टेंट वाला गाड़ी, तो उसमें इन लोगों को शक नहीं होता था कि अगर रात को मान लीजिए कुछ सामान लेके भी जाता है, किसी को शक नहीं होता था कि चोरी का सामान है कि नहीं। तो इसी का फ़ायदा उठाते हुए जो भी घर का खाली रहता था, ताला लगा हुआ रहता था, तो उसको जाके तोड़ के अंदर से सामान ये बेच लेते थे। तो उनमें अच्छा भी रिकवरी हुआ है, जिसमें सोनी टीवी मिला है और रॉयल एनफील्ड बुलेट मिला है, बाकी रूम हीटर हो गया, इंडक्शन स्टोव हो गया। इसके अलावा और अन्य चीज़ है, करीब 12-15 चीज़ रिकवर किया गया है। और इनके खिलाफ 3 क्रिमिनल हिस्ट्री है, मतलब 3 केसेस पहले रजिस्टर्ड हैं, एक टेल्को थाने का और 2 गोलमुरी थाने। तो इसमें इनको अभी गिरफ्तार करके न्यायिक हिरासत में भेजा जा रहा है, आगे कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसमें टेंट हाउस तो ठीक है, एक काम है, पर इसके अलावा टेंट से जब फ्री हो जाता था, एक जो पानी सप्लायर था और ये था, तो साथ जाके ये देखते थे पानी सप्लायर को पता रहता है कौन सा घर में ताला लगा हुआ है, कौन सा घर में आदमी है नहीं है, तो उसके हिसाब से एक प्लान कर लेते थे, 1-2 जन रेकी करके उसके बाद एक घर तोड़ के लूट लेते। अब बात करते हैं जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज डिस्पैच सेंटर से मतदान कर्मियों को रवाना किए जाने की। पूर्वी सिंहभूम के 4 प्रखंडों में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए मतदान दलों को रवाना करने का काम शुक्रवार सुबह आरंभ हो गया। शनिवार को होने वाले मतदान के लिए मतदान दल एवं सुरक्षा बल जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज स्थित डिस्पैच सेंटर से मतदान से संबंधित किट लेकर मतदान केंद्रों के लिए रवाना हुआ। पूर्वी सिंहभूम के 3 प्रखंडों घाटशिला, गुड़ाबांधा, मुसाबनी व डुमुरिया में त्रिस्तरीय पंचायत चुनावों के लिए शनिवार को मतदान होना है। जिला प्रशासन ने जिले में शांतिपूर्वक एवं स्वच्छ मतदान संपन्न कराने की सारी तैयारियां पूरी कर ली है।
इसी के तहत जमशेदपुर कोऑपरेटिव कॉलेज में बनाए गए डिस्पैचिंग सेंटर से शुक्रवार सुबह 8 बजे से मतदान दलों को रवाना करने का काम आरंभ हुआ। प्रशासनिक अधिकारियों की उपस्थिति में मतदान कर्मियों को मतदान से संबंधित सामग्रियां मुहैया कराई गई एवं उन्हें उनका मानदेय आदि प्रदान कर घाटशिला क्लस्टर के लिए रवाना किया गया। वहां से उन्हें मतदान केंद्रों तक भेजने की व्यवस्था की जाएगी। वहीं कोऑपरेटिव कॉलेज स्थित डिस्पैचिंग सेंटर पर उपस्थित एडीएम एनके लाल ने बताया कि आज जिले के 4 प्रखंडों में शनिवार को संपन्न होने वाले मतदान के लिए पोलिंग पार्टियों को रवाना किया जा रहा है। इसके लिए पोलिंग पार्टियों को पोलिंग किट के साथ अन्य सामग्रियां मुहैया कराकर रवाना किया जा रहा है। बैठने की व्यवस्था की गई है, सबको मटेरियल दिया जा रहा है, सबको और जो खुराकी है वो दिया जा रहा है, हर तरह की व्यवस्था की जा रही है और इनको इतना जल्द गाड़ियाँ दी जा रही है, ईवीएम दिया जा रहा है, मतलब ये आपको बक्सा दिया जा रहा है। इस बार ईवीएम के बदले हम लोग बक्सा दे रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को देते हुए और इनको जो राशि मानदेय है वो भी दिया जा रहा है। सब पेमेंट करने के बाद इनको हम लोग यहाँ से विदा करेंगे। वहीं घाटशिला क्लस्टर के लिए रवाना हो रहे अमरनाथ सिंह नामक मतदान कर्मी ने बताया कि उन्हें मतदान के लिए घाटशिला क्लस्टर भेजा जा रहा है, वहां से पंचायत क्षेत्रों में भेजा जाएगा। अमरनाथ ने बताया कि वे लोग स्वच्छ व निष्पक्ष मतदान संपन्न कराना सुनिश्चित कराएंगे। हम लोग को घाटशिला जो है पड़ा हुआ है, क्लस्टर घाटशिला है, वहाँ से अगर ग्रामीण क्षेत्र में जाना होगा तो हम लोग जो है ग्रामीण क्षेत्र में जाएंगे, अपना सेवा देंगे। अभी तो खाने पीने का कोई इंतजाम नहीं है, पैसा जो है मिल रहा है हम लोग को और उसी पैसा से हम लोग अपना जो है खरीद करके जो है खाएंगे। जो चुनाव होगा वो बैलेट पेपर के साथ होगा, बहुत अच्छा निष्पक्ष जो है चुनाव होगा, इसका हम लोग स्वागत करते हैं। और प्रशासन के द्वारा जो कदम उठाए गए हैं सुरक्षा की व्यवस्था, उसमें थोड़ा और जो है टाइट करना है ताकि हमारा जो कर्मचारी जा रहा है उसको सुरक्षा मिले। और पानी का जो है पानी का व्यवस्था होना चाहिए, बिजली का व्यवस्था होना चाहिए, तभी जाकर के हम लोग जो है शांति से रह सकते हैं। आइए बात करते हैं गोविंदपुर सरजामदा क्षेत्र में पंचायत चुनाव बहिष्कार की आवाज उठने की। पूर्वी सिंहभूमि में एक और त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारियां अंतिम चरण में पहुंच रही हैं, वहीं कुछ लोगों ने सरजामदा क्षेत्र में चुनाव बहिष्कार के लिए अभियान शुरू किया है। अभियान में शामिल लोगों ने क्षेत्र में घूम कर लोगों को चुनाव बहिष्कार के लिए तैयार करना शुरू भी कर दिया है। जीता हुआ विधायक सांसद मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। रोड नहीं तो वोट नहीं, नाली नहीं तो वोट नहीं, रोड पे गंदा पानी, सरकारी खाना और कार्यालय में घुसखोरी हो तो वोट नहीं। हमारा विधायक सांसद जिले में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारियां चल रही हैं। जमशेदपुर से सटे जुगसलाई विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जुगसलाई सह गोलमुरी प्रखंड अंतर्गत गोविंदपुर व सरजामदा क्षेत्र में चौथे चरण में पंचायत चुनाव होने हैं, जिसकी तैयारियां जोर शोर से हो रही हैं। चुनाव चिन्हों के आवंटन के पश्चात प्रत्याशियों ने चुनाव प्रचार भी शुरू कर दिया है, लेकिन इसी बीच गोविंदपुर सरजामदा क्षेत्र के कतिपय लोगों ने शुक्रवार को चुनाव बहिष्कार का आह्वान करते हुए क्षेत्र के मतदाताओं को इसके लिए तैयार करना भी शुरू कर दिया है। क्षेत्र के निवासी व पूर्व में जिला परिषद का चुनाव लड़ चुके रामदरस राय ने शुक्रवार को अपने समर्थकों के साथ क्षेत्र में घूम लोगों से चुनाव बहिष्कार का आह्वान किया। चुनाव बहिष्कार की तख्तियां लिए इन लोगों ने क्षेत्र में लोगों से मिलकर उन्हें चुनाव का बहिष्कार करने के लिए मनाने की कोशिश की। रामदरस राय ने बताया कि आज़ादी के 75 वर्ष बीतने व पंचायत चुनाव के भी एक दशक जीत जाने के बावजूद क्षेत्र में बुनियादी सुविधाएं तक मयस्सर नहीं होने की बात करते हुए चुनाव बहिष्कार का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि आज़ादी के 75 वर्ष हो गए हैं, पर क्षेत्र के लोगों को आज भी बुनियादी सुविधाएं नहीं मिल पा रही हैं। पर क्षेत्र के सांसद, विधायक, पार्षद किसी को भी लोगों की समस्याओं से कोई सरोकार नहीं है। उन्होंने कहा कि चुनाव बहिष्कार के बाद शायद उन्हें लोगों की याद आए। इस विधानसभा, इस जिला प्रशासन, यहाँ के सांसद, विधायक, पार्षद और हेमंत सोरेन सरकार को तथा तमाम हमारे क्षेत्र के नागरिक को हम एक संदेश देना चाहते हैं कि जुगसलाई विधानसभा का कौन ऐसा रोड, सड़क, नाली या मोहल्ला है जिसको हमारे विधायक, सांसद या पार्षद दिखा के गर्व महसूस कर सकते हैं। आप यकीन नहीं मानेंगे, हम 75वां साल मना रहे हैं। झारखंड राज्य का 22 साल हो गया, गांव की सरकार का चुनाव होते होते 11 साल हो गया, लेकिन नारकीय जीवन जी रहे हैं।
आप किसी भी तरफ से हमारे इलाका में प्रवेश करेंगे जुगसलाई विधानसभा में, वो चाहे स्टेशन की ओर से हो, चाहे पूर्वी विधानसभा जो बेरा गेट की ओर से हो, चाहे गोविंदपुर रेलवे फाटक की ओर से हो, जैसे आप हमारे इलाका में कदम रखेंगे आपको यही लगेगा कि पाषाण युग के किसी गांव और इलाका में जा रहे हैं। हमारे विधायक, हमारे सांसद, हमारे पार्षद लाख बार हम लोगों ने गुहार लगाया। हमारे यहाँ गेस्ट आता है, हमारे यहाँ बारात आता है, हमारे यहाँ कोई शादी विवाह के लिए आते हैं, एक ही बात कह के जाते कि भैया आप कैसे इलाका में रहते हो, आपके इलाका का विधायक, सांसद और पार्षद क्या है। इन सभी चीज़ों से दुखी होकर मैं एक सिविलियन हूँ और राजनीतिक चेतना रखता हूँ। समय समय पर मैं बहुत ही सामाजिक काम किया हूँ, जिला पार्षद का चुनाव भी लड़ा हूँ, किसी न किसी पार्टी को सपोर्ट करके ये सोचा है कि वो हमारी मदद करेगा, लेकिन लास्ट में निराशा होने के बाद आज हम 4, 10, 5 जो भी हमारी घरेलू महिला हैं, जो भी हमारे आसपास के बच्चे और नौजवान हैं, उनको लेके सड़क पर उतरे हैं। इस बार वोट का बहिष्कार करो। इस गूंगी बहरी सरकार, इस गूंगी बहरी प्रशासन को जगाने का और लोकतांत्रिक तरीका दूसरा कुछ दिखा नहीं, इसलिए हम लोग आज सड़क पे हैं, जनता के बीच में हैं और हैंडबिल और अपनी बातों से ये प्रभाव डालने का कोशिश कर रहे हैं कि 75 साल वोट देके देखिए आपकी स्थिति, सरकार आपकी सूद नहीं लेती। इस बार बिना वोट देके देखिए, हो सकता है सरकार आपकी सूद ले। आइए बात करते हैं सोनारी आदर्श वेलफेयर सोसाइटी को कानूनी लड़ाई में मिली जीत की। जमशेदपुर के सोनारी स्थित आदर्श नगर फेज 9 व 10 की आदर्श वेलफेयर सोसाइटी को मिली वैधानिक जीत पर कॉलोनी वासियों ने शुक्रवार को पटाखे फोड़कर खुशी मनाई। कॉलोनी वासियों ने इसे आदर्श नगर गृह निर्माण समिति से आजादी बताते हुए अब सोसाइटी की व्यवस्था बेहतर होने की उम्मीद जताई। बता दें कि सोनारी आदर्श नगर गृह निर्माण समिति के तहत फेज 9 एवं 10 के लगभग 4000 फ्लैट ओनरों ने अपनी समस्याओं के समाधान के उद्देश्य से आदर्श वेलफेयर सोसाइटी का गठन किया था। मूल संस्था आदर्श नगर गृह निर्माण समिति की ओर से इस अवैध संगठन करार दे दिया गया, लेकिन सोसाइटी के सदस्यों ने इसके विरुद्ध कानूनी लड़ाई लड़ी। हाई कोर्ट से अब उक्त मामले में फैसला आया है, जिसमें आदर्श नगर गृह निर्माण समिति द्वारा स्थानीय प्रशासन से जारी कराए गए सारे निर्देशों को निरस्त करते हुए आदर्श वेलफेयर सोसाइटी को वैध करार दिया है। यही नहीं, कोर्ट ने आदर्श नगर गृह निर्माण समिति एवं उसके कर्ताधर्ताओं को कॉलोनी के मामलों से बरतरफ करते हुए नए सिरे से चुनाव कराने का निर्देश जारी किया है। इसके साथ ही समिति के अकाउंट की ऑडिटिंग कराए जाने का निर्देश भी जारी किया है। कॉलोनी वासियों ने हाईकोर्ट के फैसले पर खुशी जाहिर करते हुए इसे आदर्श नगर गृह निर्माण समिति से आजादी बताते हुए कहा कि अब कॉलोनी की समस्याओं का आसानी से हल हो सकेगा। आज झारखंड ट्रिब्यूनल कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरफ से जो आदर्श नगर के संपूर्ण निवासी जो करीब 4000 यहाँ के मेंबर्स हैं, उनके लिए माननीय न्यायालय ने इतना रिलीफ देने का काम किया है कि यहाँ पर मोस्टली मैक्सिमम लोग यहाँ पर जो हैं तो सीनियर सिटीजन रहते हैं और उन लोगों के लिए आज कितनी राहत की बात है और कितनी खुशी है कि इसका बयान मैं नहीं कर सकता। ये देख ही रहे हम सबको कितने खुश हैं इस फैसले से, क्योंकि हम लोग इसके लिए काफ़ी दिनों से लड़ाई लड़ रहे थे। दादा जी की बहुत नाजायज़ चीज़ें करते थे, जो उनके जो नाजायज़ करते थे उसके खिलाफ हम लोगों ने बहुत दिनों से लड़ाई लड़ी हुई थी। तो उन्होंने हमारी सोसाइटी को इलीगल घोषित किया हुआ था, जिसके लिए लड़ाई लड़े हम लोग। आज हम लोग जीते हैं, मेन सोसाइटी रिजॉल्व हो गई, इसकी हमें बहुत खुशी है। हम लोग तो 25 साल से परेशान हैं उनसे। आप सोचिए ना कि अगर 10 घास भी आपको यहाँ नज़र नहीं आ रही होगी, उसको काटते थे ना तो 500 रुपये पर फ्लैट चार्ज करते थे। अब हम लोग हमारे हाथ में आई है सोसाइटी, होप सो बहुत अच्छे से हम लोग इसको मेंटेन करेंगे, सबका साथ रहेगा, बहुत अच्छा जगह। ये मामला 2018 से माननीय झारखंड उच्च न्यायालय के पास लंबित था, जिसमें हम लोगों ने केस किया था कि आदर्श वेलफेयर सोसाइटी जो कि रजिस्टर्ड सोसाइटी है 1860 एक्ट के तहत, उसके ऑपरेशन को इलीगल घोषित करने के लिए यहाँ के YN यादव जो CEO हैं, उन्होंने एक एप्लीकेशन दिया था SDO के यहाँ, और उस एप्लीकेशन के बेसिस पे इलीगली, चूँकि वो एप्लीकेशन भी SDO को इंटरटेन नहीं करना था, लेकिन उन्होंने इंटरटेन किया। और उतना ही नहीं, उन्होंने उस पर इंक्वायरी टीम की गठन किया। उसमें इंक्वायरी के बाद ये आदेश पारित किया गया कि इनके सोसाइटी जो आदर्श वेलफेयर सोसाइटी है, इसको इलीगल घोषित कर दिया गया और साथ ही साथ बैंक अकाउंट को भी फ्रीज कर दिया गया। उसी आदेश के खिलाफ हम लोग इनिशियली हाईकोर्ट में फाइल किए थे, लेकिन हाईकोर्ट में चूंकि अल्टरनेटिव रेमेडी के लिए ट्रिब्यूनल कॉन्स्टिट्यूट हो गया 2022 में,
तो ट्रिब्यूनल में हम लोगों ने वापस से अपील किया और वहाँ पे आज ये फैसला आया है। और ये ऐतिहासिक फैसला, इसमें जितने भी हमारे जो इम्प्यूग्ड ऑर्डर्स, जो डीसीओ के द्वारा पारित आदेश था, उसको क्वेश कर दिया है माननीय न्यायालय ने। उसके साथ ही साथ बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस दिए हैं और डायरेक्शन दिए हैं। उन्होंने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को डिसॉल्व करते हुए फ्रेश इलेक्शन कराने का आदेश दिया है। और साथ ही जो हमारे केस में रिस्पोंडेंट नंबर 9 सीईओ जो थे YN यादव, उनको और उनके लड़के को इस इलेक्शन प्रोसेस से डिबार कर दिया गया है। और इसके साथ ही ऑडिट कराने के लिए भी उनके सारे अकाउंट को ऑडिट कराने का आदेश माननीय न्यायालय द्वारा आज पारित किया गया है। तो सिर्फ हमारी नहीं, पूरे 4000-5000 लोग जो 9-10 फेज के हैं, सबके लिए बहुत बड़ी जीत है और सत्य की जीत हुई है। और जिसके लिए हम लोग आप सभी का, मतलब जितने भी लोग हैं इस सोसाइटी का, सबका आभार व्यक्त करते हैं। और साथ ही माननीय ट्रिब्यूनल का भी हम लोग आभारी हैं कि उन्होंने आज ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए एक नया सवेरा का आगाज किया है। अब बात करते हैं कासीडी हाई स्कूल में आयोजित समर कैंप के समारोह पूर्वक हुए समापन की। जमशेदपुर के कासीडी हाई स्कूल में कक्षा 1 से 8 तक के विद्यार्थियों के लिए आयोजित 4 दिवसीय समर कैंप शुक्रवार को संपन्न हो गया। समर कैंप के समापन समारोह में शामिल विद्यार्थियों को उपहार प्रदान किए गए, जिसके बाद बच्चे अत्यंत उत्साहित मूड के साथ अपने घर वापस गए। शागची कासीडी हाई स्कूल में कक्षा 1 से 8 तक के विद्यार्थियों के लिए 4 दिवसीय समर कैंप का आयोजन किया गया। समर कैंप शुक्रवार को रंगारंग समापन समारोह एवं प्रतिभागी विद्यार्थियों को उपहार प्रदान कर विदा किए जाने के साथ संपन्न हुआ। समर कैंप के 4 दिनों में बच्चों ने अपने अध्यापकों के साथ खूब मस्ती की एवं साथ ही उनसे दैनिक जीवन के अनेक गुण सीखे। समर कैंप के अंतिम दिन फ्री डांस, ट्राई क्राफ्ट, योगा, टैटू मेकिंग, फन गेम्स जैसी कई मजेदार गतिविधियों के माध्यम से बच्चों के चौमुखी विकास को बढ़ावा दिया गया। अंत में आयोजित समापन समारोह में बच्चों को उपहार देकर विदा किया गया। 4 दिनों की मस्ती के बाद बच्चे उत्साहित होकर घर लौटे। समापन समारोह में विद्यालय के प्रधानाचार्य फ्रांसिस जोसेफ ने विद्यार्थियों को सर्टिफिकेट एवं उपहार के रूप में स्टेशनरी किट प्रदान किए। कोऑर्डिनेटर रीता मिश्रा ने बताया कि इस कैंप का बच्चों ने खुलकर लुत्फ उठाया। इन गतिविधियों से बच्चों में एक नई चेतना का विकास हुआ है। बच्चे आखिरी दिन बहुत ही हर्षोल्लास के साथ घर जाने के लिए तैयार हैं। इन 4 दिनों में चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक विकास का मामला हो या फिर एकाग्रता और क्रिएटिविटी सीखने का मौका जो है, इसका बच्चों ने पूरा फायदा उठाया है। और आज अंतिम दिन इन सारे बच्चों को पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट और फर्स्ट, सेकंड, थर्ड सभी एक्टिविटीज़ के जो ये विनर थे उनको दिया गया है। ये बच्चे टॉफ़ी, स्केल और आप देख रहे हैं जैसा कि सर्टिफिकेट के साथ क्रेयॉन्स वगैरह इनको गिफ्ट में दिया गया है। इसको लेकर के भी बच्चे बहुत उत्साहित हैं। और इन 4 दिनों में इन बच्चों ने एक दूसरे के साथ जो बॉन्डिंग बनाई है वो बहुत बड़ी बात है। और सभी कुछ सीखकर मस्ती में जा रहे हैं सभी। और हर साल की तरह इस साल भी ये समर कैंप इन गर्मियों में बच्चों को धूप में निकलने के लिए हम लोगों ने आगाह किया है कि धूप में बच्चे ना निकले। और जब भी ऐसा कहीं मौका लगे तो निकले भी तो पूरे पानी और पूरे प्रिकॉशन के साथ निकले। बच्चे गर्मी की छुट्टियों में जितना होमवर्क मिला है वो भी करें और कहीं ना कहीं सभी घूमने के लिए जाएं, ताकि वहाँ का जितना प्रसिद्ध जगह है उसके बारे में आकर के फिर अपना अनुभव शेयर करें। We are enjoying the summer camp for 4 days. We wish the summer camp will with 2 days more. आइए बात करते हैं कपाली के बंधुगोड़ा में आयोजित अखंड हरिनाम संकीर्तन की। सरायकेला जिले के कपाली थाना अंतर्गत बंधुगोड़ा में 2 साल बाद अखंड हरिनाम संकीर्तन का आयोजन हुआ। इसमें एक बार फिर गंगा जमुनी तहजीब की अनूठी मिसाल देखने को मिली, जहां हिंदू श्रद्धालुओं के साथ ही मुस्लिम समुदाय के लोगों ने इसमें शिरकत करते हुए हिंदू भाइयों को धार्मिक आयोजन के लिए शुभकामनाएं भी दी। बता दें कि कोरोना संकट के 2 वर्षों के बाद कपाली के बंधुगोड़ा में एक बार फिर अखंड हरिनाम संकीर्तन का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें हिंदुओं के साथ मुस्लिम समाज के लोगों की भी मदद मिल रही है। संकीर्तन की शुरुआत के अवसर पर कपाली नगर परिषद के उपाध्यक्ष सरवर आलम ने भी शिरकत की। उन्होंने क्षेत्र के लोगों को ऐसे आयोजन के लिए शुभकामनाएं दी एवं कहा कि इससे समाज में भाईचारगी बढ़ती है और समाज में व्याप्त नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। तो 2 साल कोरोना काल में कहीं भी कोई पर्व नहीं मनाया गया
पूरे देश की स्थिति ऐसी नहीं थी जहाँ लोग एक जगह जमा हो सके। 2 साल के बाद अब ऐसा लोगों के बीच में ये देखा जा रहा है कि लोग बहुत खुशी के साथ पर्व मना रहे हैं। कपाली हरि मंदिर में 2 दिवसीय कीर्तन का प्रोग्राम है। काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं, लोग इससे आस्था रखते हैं। कल से लोग भीड़ लगाए हुए हैं और आप अपने नज़र से देख सकते हैं कि कितना बेहतर प्रोग्राम चल रहा है। देखिए, कपाली की धरती का इतिहास रहा है कि यहाँ सभी समुदाय मिलकर पर्व मनाते हैं। यहाँ कभी भी किसी तरह का कोई घटना नहीं देखे होंगे आज तक। और चाहे ईद हो, बकरीद हो, चाहे कीर्तन हो, हम लोग सब भाई मिलकर चलते हैं और एक दूसरे का साथ देते हैं, साथ में पर्व मिलकर मनाते हैं। इसी पर्व का माहौल तो पहले भी था, लेकिन क्योंकि सरकार की तरफ से इजाज़त नहीं थी, अब सरकार की तरफ से छूट मिल जाने के कारण लोगों के बीच में काफ़ी खुशी है। पर्व का माहौल बना हुआ आप देख सकते हैं। यहाँ काफ़ी संख्या में लोग जमा हैं और लोग खुशी का आनंद ले रहे हैं। वहीं आजसू के केंद्रीय सचिव हरेलाल महतो ने भी कपाली के लोगों द्वारा आयोजित अखंड हरिनाम संकीर्तन को बेहतरीन अनुष्ठान बताया एवं कहा कि बंधुगुड़ा में हर साल होने वाले इस अनुष्ठान में लोग जात पात का भेद भूलकर इस आयोजन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। उन्होंने आयोजन के लिए पूरी कमेटी के लोगों को बधाई दी। 2 दिवसीय कीर्तन अनुष्ठान चल रहा है, जो आज उसी में हम लोग उपस्थित हुए हैं कि कीर्तन से पूरा एरिया का सुख शांति रहे, इसी के लिए आज किया जा रहा है, जो आज 65 साल से यहाँ चलते आ रहा है। से कोरोना में तो कहीं नहीं हो रहा था। अभी इस साल क्या कि हर एक गाँव में, हर एक जगह, सब जगह, हर एक मंदिर में इस साल कीर्तन हुआ है। इसलिए पब्लिक में तो बहुत अच्छा ही जा रहा है कि 2 साल से आदमी कुछ ये नहीं हो रहा था। सारा कीर्तन इस साल सब मंदिर में हुआ, पूरा ईटागढ़ विधानसभा हर एक मंदिर में हुआ। दूसरी ओर मंदिर कमेटी के सदस्य खुदीराम महतो ने बताया कि इस अखंड हरिनाम संकीर्तन को सफल बनाने में हिंदुओं के साथ मुस्लिम भाइयों का भी भरपूर समर्थन मिल रहा है। मुस्लिम बहुल क्षेत्र में इसका हर साल धूमधाम से आयोजन होता है, जो गंगा जमुनी तहजीब की अद्भुत मिसाल है। पहले तो आज यहाँ जो हरिनाम संकीर्तन रखा गया है, ये करीबन 1962 से मंदिर का निर्माण हुआ है। तो तब से लगातार ये संकीर्तन होते हुए आ रहा है और विगत 2 वर्षों से कोरोना काल में ये आयोजन नहीं हो पाया, लेकिन इस बार भगवान की कृपा से ये सफल आयोजन हुआ और इससे हम सभी भक्त वृंदगण को और सभी हमारे कपाली वासियों को इस बीमारियों से मुक्त रहे और सबको भगवान अपना आशीर्वाद दे और सकुशल रहे। इस 2 वर्षों बाद जो आयोजन हरिनाम संकीर्तन आयोजन किया गया, उसके लिए भक्तगणों में काफ़ी उत्साह और यहाँ आप भी स्वयं देख रहे कि हजारों की संख्या में यहाँ भक्तगण उपस्थित है और सभी इस हरिनाम संकीर्तन को देख रहे हैं और सुन भी रहे हैं। देखिए, ये जो विगत 2 वर्षों में ये कार्यक्रम नहीं हो पाया, इसमें सिर्फ हमें दुख नहीं है, हमारे जो मुस्लिम भाई लोग हैं वो हमें अक्सर पूछते थे कि भाई यहाँ जो संकीर्तन आयोजन होता है अभी इस बार क्यों नहीं हुआ। तो इससे हमें ये प्रतीत होता है कि सिर्फ एक समुदाय नहीं है, यहाँ जो हम लोग आपस में दोनों समुदाय जो मिलकर रहते हैं, दोनों को उम्मीद है कि ये कार्यक्रम का यहाँ आयोजन हो और इसका जो आनंद है वो सब मिलकर और जो भगवान का आशीर्वाद है वो सबको मिले। यहाँ दूर दराज का 6 टीम है, जैसे कि पश्चिम बंगाल के पुरुलिया डिस्ट्रिक्ट से भी है, पटमदा थाना से भी है, बड़ाम थाना से भी है और हमारे इस पंचायत के भी 2 कीर्तन संप्रदाय भाग ले रहे हैं। आज के इस बुलेटिन में बस इतना ही। हम फिर होंगे हाजिर कुछ और नई और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए SSC न्यूज की पूरी टीम की ओर से मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।